ବହୁଛି ଦେବୀ ନଦୀ। ବର୍ଷା ଋତୁ ଆସିଲେ ଲୋକଙ୍କ ନିଦ ହଜି ଯାଉଛି। ଯେକୌଣସି ସମୟରେ କିଛି ବି ଘଟିପାରେ। ରାଜକୋଷରୁ କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି, ହେଲେ ଠିକାଦାର ପୋଷା ଚାଲିଛି। କୂଳ ଖାଉଛି ଦେବୀ ନଦୀ। ବର୍ଷା ଋତୁ ଆସିଲେ ଲୋକଙ୍କ ନିଦ ହଜି ଯାଉଛି। ଜଗତସିଂହପୁର ନାଉଗାଁ ବ୍ଲକର ଓସକଣା ପଞ୍ଚାୟତ କୂଳ ଲଙ୍ଘିବା ଆରମ୍ଭ କଲାଣି ଦେବୀ ନଦୀ। ଏହାକୁ ନେଇ ଆତଙ୍କିତ ଅବସ୍ଥାରେ ଜୀବନ ଅତିବାହିତ କରୁଛନ୍ତି ନଦୀ କୂଳରେ ବସବାସ କରୁଥିବା ଓସକଣା ଗାଁ। ପ୍ରତିବର୍ଷ ନଦୀ କୂଳ ଖାଇ ଲୋକଙ୍କ ଫସଲ ନଷ୍ଟ ହେବା ସହ କେତେକ ଜୀବନ ନଷ୍ଟ ହେଉଛି। ନଦୀର କରାଳ ରୂପ ଦିନକୁ ଦିନ ଆହୁରି ଭୟଙ୍କର ହେବାରେ ଲାଗିଛି। ଏହି ନଦୀ ଯେଉଁଠି ଏବେ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି, ସେଠି ଲୋକମାନଙ୍କର ଚାଷ ଜମି ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ନଦୀର କରାଳ ରୂପରେ ଚାଷ ଜମିରେ ମିଶି ସାରିଲାଣି। ना आज्ञा ठीक ठाक चलती कौन सब वर्ष कम अल्प बहुत कम हुए कि जो कम गुड़ा हुए निम्नमान कम हुए नदीर जलपतनटा अधिक रोचे से जलपतन नहीं पथर गुड़ाक खसी पड़ा द्वारा नदी कूल सब खाई जाती कि नदी बंध भी सुदृढ़ हो पारनी। प्रति वर्ष कम हो कौन कम कर जाने कि रिपेयरिंग करके कि पुणी ए वर्ष गला पूरा अधा नई पलैला पुणी तथा खाऊँ आम कौन कर आम निज जगह हेपटे गोटे एकर जगह आम नई पलैला सरकार को ये नवेदन करूँ जे आम कमटा टी भल कि प्रॉपर्ली हो सीमेंट पैक फैक दिंतु जहाद्वारा ये टी स्ट्रांगली रहिले आम आम ओस्कणा ग्राम पंचायत सहित बाकी एरिया सब सेफ रही। बन्यारू अंचलवासी को सुरक्षा देवाई प्रतिवर्ष जलसंपद विभाग पत्थर पैकिंग करुछि, हेले किछि दिन पर पत्थर गुड़िक तलकू खसी पड़ुछि बोली कहछन्ति ग्रामवासी। अन्यपटे निम्नमानर पत्थर काम हेउतबा कहजाउछि। नदीर एभली रूप देखि भय और आशंकार दिन काटुचंती नदी कूलिया बासिंदा। तेबे नदी कूल खाइबा द्वारा विभिन्न स्थान में बंध गुड़िक दुर्बल हो गलानी, आउ जेउठी अछि ताहा सुरक्षित नुहे बोली स्थानीय लोक अभियोग करिसंती। किछि स्थान में पत्थर पैकिंग करा जायतिले मध्य ताहा अति निम्नमानर होइतिबा अभियोग होइछि। नदी एबे गाँर निकटतर हो सारिलानी। आज्ञा आमर ये सब घर ये नदी जी हूँ आम सब चाष जमी जे नदीर सेपट जो बाली जी सी सब आम घर ये नदी जिते सब आम ये चाष जमी सब ये आम घर आम 3 थर नाका उठिल सब टोटाल सब ये घर सब घर था। प्रति वर्ष एमती कम हो बन्या बेलू पुणी बन्या छाड़गला बाद जो कथा से कथा ये जो बाली फिलिंग हाँ ये बन्या बेले ये जो बाली फिलिंग ये थी ये रास्ता एमती थी ये पूरा पाखटा ये थी ताबादे बाली बस्ता केतरा पकड़े बाली बस्ता पहला बाद बन्या बाद से बाली बस्ता बाटे नदी नदी बाटे भितरे शह शह एकर चाष जमी नदी गर्भरे लीन हो सारिलानी। चाष जमी समेत बासगृहर सुरक्षा पाई सरकार को अनुरोध करिसंती ग्रामवासी। जगतसिंहपुर दीप्तिमय रिपोर्ट अर्गस डिजिटल। जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।